Welcome to Sharad V. More English School on a lecture. Good afternoon, student. Yesterday we have started the different methods which are used in the concentration of the ore. That is wheel fly table methods, hydraulic separation method, magnetic separation method, froth flotation method. Now the fifth method, that is leaching. Now fifth method is leaching method. So this method is applied to the aluminium and some other ores. The first step in the extraction of the metal aluminium, gold and silver from their ore is the method of leaching. Jo first methods hota hai concentration of ore ka, aluminium ke extraction ke time, gold aur silver ke time, to wo method hota hai leaching. In this method the ore is soaked in the certain solution for a long time. तो इस मेथड में उस ओर को लॉन्ग टाइम तक किसी सॉल्यूशन में सोक करके रखा जाता है, उसको भिगो कर रखा जाता है, भिगा के रखा जाता है. द ओर डिजॉल्व इन दैट सॉल्यूशन ड्यू टू स्पेसिफिक केमिकल रिएक्शंस. और जो ओर्स होते हैं वो ओर केमिकल रिएक्शन की वजह से उसमें जो है उस लिक्विड में डिजॉल्व हो जाते हैं. द गेंग However, does not react and therefore does not dissolve in that solution. But जो उसके अंदर impurities रहती, जो gangs रहते, वो gang dissolve नहीं होते, they remain as it is. But जो उसके अंदर का जो metals है, वो metal क्या होता है, उस liquid के अंदर dissolved हो जाता है. So it can be separated because gang is insoluble and that metal that we want to extract is soluble in that liquid. We can separate that metal that dissolved in the that liquid and the insoluble gang by the filtration method. So filtration se us gang ko separate kar dete. So it can be separated. For example, concentration of the bauxite aluminium ore is done by leaching method. Here bauxite is soaked into the aqueous sodium hydroxide or aqueous sodium carbonate which dissolves the main ingredient alumina in it. अब जैसे example की bauxite ore है, जो bauxite ore है finally bauxite powder bauxite ore, उसको sodium hydroxide या sodium carbonate में dissolve करके रखते हैं और उसमें जो main ingredient है alumina उस liquid में dissolve हो जाता है और जो impurities रहती है वो insoluble रहती है. तो फिल्ट्रेशन करने से जो मेन डिज़ायर प्रोडक्ट है वो फिल्ट्रेट के फॉर्म में सेपरेट हो जाता है और इनसॉल्युबल फिल्टर पेपर पे रह जाता है. नाउ एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स फर्स्ट वन एक्सट्रैक्शन ऑफ द रिएक्टिव मेटल. रिएक्टिव मेटल का एक्सट्रैक्शन कैसे करते हैं उसके बारे में यहाँ दिया है. द मेटल एट द टॉप ऑफ द रिएक्टिविटी सीरीज आर हाईली रिएक्टिव. Now you have seen the reactivity series. In the reactivity series, the potassium is at top, then sodium, lithium, and calcium is there. So the elements or metal which are at the top of the reactivity series, they are highly reactive. Their reactivity decreases down the series. For example, potassium, sodium, aluminium are the reactive metal. Reactive metal has the large capacity to form the cations by losing the electron in their outermost shell, and the metals have the ability to lose the valence electron from the valence shell. जो outermost shell है उसको हम क्या बोलते हैं, valence shell. तो valence shell से electron donate करने की देने की abilities in highly reactive metals में होती. For example, reactive metals react vigorously with the dilute acid to give the hydrogen gas. So this reactive metal immediately react with the dilute hydrochloric acid, that is HCl, and form the salt and the release the hydrogen gas. Highly reactive metals burn by reacting with oxygen from air at the room temperature. And highly reactive metal react with oxygen in presence of the air at room temperature. Their extraction has to be done by electrolytic reduction. तो इसलिए उनका एक्सट्रैक्शन इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन मेथड से करना पड़ता है. फॉर एग्जांपल, मेटल सोडियम कैल्शियम
magnesium are obtained by electrolysis of their molten chloride salt. In this process, metal is deposited on the cathode while chlorine gas is liberated at anode. तो इस प्रोसेस में जो कैथोड पे क्लोरीन गैस लिब्रेट होती है और सॉरी ये जो मेटल्स होते हैं वो मेटल कैथोड पे डिपॉजिट होते हैं और क्लोरीन गैस जो है वो एनोड पे लिब्रेट होती है, वहाँ से वो क्या होती है, इवॉल्व होती है, बाहर निकलती है. द इलेक्ट्रोड रिएक्शंस ड्यूरिंग इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ मोल्टन सोडियम क्लोराइड टू गेट द मेटेलिक सोडियम आर शोन बिलो. Okay, now see the reaction at cathode. At cathode, what happens? The metal get deposited, and what happens at anode? The gas evolves. Gas जो होती वो क्या होती? Evolves होती, निकलती है वहाँ से. Extraction of aluminium. Now we have to study in detail about the extraction of aluminium. Aluminium का extraction कैसे करते हैं? अभी इसके पहले क्या discuss किया? The metals like aluminium, gold and silver, they are concentrated using the process method of the leaching method. So use करके उसको concentrate करते हैं. तो first part of the extraction of the metal is the concentration of the ores. क्या होता है first part? Ore का concentration. And second part is the electrolysis. इसका second part क्या है? Electrolysis करना. Okay, extraction of the aluminium. Before that we have to know about the aluminium. The symbol of aluminium is Al. The atomic number of aluminium is 13 and the color is silver white. Electronic configuration is 2,8,3 and valency is 3 because its valence shell contains the 3 electron, and to complete the octet it gives out the 3 electrons and obtain the stable octet. और उसके बाद क्या होता है, 3 electron देकर octet obtain कर लेता है. So that's why its valency is 3. Aluminium being reactive metal does not occur in the nature in the free state. As we know that yes, it is reactive metal, it do not remain in free state. Free state mein aluminium present rehta nahi hai, compound ki state mein ye present rehta hai. Aluminium is the third highly abundant element in the earth crust after oxygen and silicon. Aluminium earth crust mein jameen ke andar paaye jane wala तीसरा सबसे ज़्यादा मिलने वाला एलिमेंट है. किसके बाद? ऑक्सीजन और सिलिकॉन के बाद. जो ऑक्सीजन और जो सिलिकॉन है अर्थ क्रस्ट में जो मिलते हैं, उसके बाद सबसे ज़्यादा मिलने वाला जो एलिमेंट है अर्थ क्रस्ट में वो एल्यूमिनियम है. एल्यूमिनियम इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम इट्स ओर बॉक्साइड. एल्यूमिनियम का एक्सट्रैक्शन बॉक्साइड ओर से करते हैं. इट्स केमिकल फार्मूला इज Al2O3 NH2O. बॉक्साइड कंटेन द 30% to 70% ऑफ एलुमिना. ये जो बॉक्साइड ओर है उसके अंदर 30% से लेकर 70% एलुमिना प्रेजेंट रहता है. एलुमिना इज द Al2O3 एंड रिमेनिंग पार्ट इज द गैंग. और बचा हुआ जो पार्ट होता है वो क्या होता है? गैंग. गैंग का मतलब क्या होता है? इम्प्यूरिटीज. इट इज मेड अप ऑफ द सैंड, सिलिका, आयरन ऑक्साइड एट्सेट्रा. तो दैट गैंग्स have the sand, silica and iron oxide in it. There are the two steps in the extraction of aluminium. So aluminium ke extraction ke do steps hai. Now first step is the concentration of the bauxite ore. Pehla step kya hai? Concentration of the bauxite ore. Bauxite is the main ore of the aluminium, silica, ferric oxide and titanium oxide are the impurities present in the bauxite. तो मेन और एल्यूमिनियम का क्या है? बॉक्साइड है. और उसके अंदर पाए जाने वाले जो गैंग है, इम्प्यूरिटीज है, वो कौन कौन से? सिलिका. सिलिका मतलब क्या होता है? SiO2, सिलिकॉन डाइऑक्साइड. फेरिक ऑक्साइड Fe2O3 एंड टिटेनियम ऑक्साइड TiO2. दीज आर द इम्प्यूरिटीज. सेपरेशन ऑफ दीज इम्प्यूरिटीज इज डन बाई लीचिंग प्रोसेस यूजिंग आइदर बेयर्स मेथड और हल्स मेथड. इन बोथ दिस मेथड फाइनली द कॉन्सेंट्रेटेड एल्यूमिनियम इज ऑब्टेन बाय द कैल्सिनेशन. तो इसमें उसको सेपरेशन के लिए जो लीचिंग प्रोसेस है वो बेयर मेथड से या हल मेथड से उसको कंसनट्रेशन करते हैं, और उसके बाद उसको जो एल्यूमिना होता है एल्यूमिना को प्यूरीफाई करने के लिए कैल्सिनेशन करते हैं. नाउ सी इन द बेयर प्रोसेस में अब ये बेयर प्रोसेस क्या है? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बॉक्साइड ओर है. इन बेयर प्रोसेस ओर इज फर्स्ट ग्राउंड इन द बॉल मिल्स.
तो क्या करते हैं, उस जो ओर होते जो लंप साइज में होते बड़े बड़े जो टुकड़े होते उस बॉक्साइट के, उसको बॉल मिल्स में उसको ग्राइंड करते हैं, उसको छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट कर देते हैं, उसको फाइनली पाउडर्ड कर देते हैं, मतलब एकदम बारीक पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। देन इट इज लीच बाय हीटिंग विथ कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ द कॉस्टिक सोडा NaOH 140-150 डिग्री सेल्सियस अंडर द हाई प्रेशर फॉर 2-4 आवर्स इन डाइजेस्टर। अब जो फाइनली डिवाइडेड जो ओर पार्टिकल्स हैं उसको सोडियम हाइड्रोक्साइड 140-150 डिग्री सेल्सियस और हाई प्रेशर्स के अंडर उसके अंदर सोक्ड कर देते, उसको भिगा देते। किसको? जो फाइनली डिवाइडेड ओर्स रहता है, छोटे छोटे ओर के पार्टिकल्स रहते हैं, उसको कॉस्टिक सोडा जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड में जिसका टेम्परेचर 140-150 डिग्री सेल्सियस होता है और हाई प्रेशर्स होता है 2 से लेकर 8 घंटे तक, उस डाइजेशन में उसको सोक करते भिगाते। एल्युमिनियम ऑक्साइड बीइंग एम्फोटेरिक इन नेचर। अब जो एल्युमिनियम ऑक्साइड एम्फोटेरिक नेचर, व्हाट इज द एम्फोटेरिक नेचर? ओके, दोज मेटल ऑक्साइड विच रिएक्ट विद द एसिड एज वेल एज द बेस। ऐसे मेटल ऑक्साइड जो एसिड से रिएक्ट करते हैं एज वेल एज बेस से रिएक्ट करते हैं, बिकॉज वी नो दैट द नेचर ऑफ द मेटल ऑक्साइड, दे आर बेसिक इन नेचर। जो मेटल ऑक्साइड होते हैं उनका नेचर कैसा होता है? बेसिक। बट ऐसे भी मेटल ऑक्साइड है जो क्या करते हैं, एसिड से रिएक्ट करते हैं एज वेल एज किससे रिएक्ट करते हैं, बेस से, तो उसको हम बोलते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड। ओके, तो नाउ एल्युमिनियम ऑक्साइड इट्स नेचर इज एम्फोटेरिक। इसका नेचर कैसा? एम्फोटेरिक, मतलब ये बेस से भी रिएक्ट करता है और एसिड से भी रिएक्ट करता है। इट रिएक्ट विद द एक्वस सॉल्यूशन ऑफ द सोडियम हाइड्रोक्साइड टू फॉर्म द वाटर सोल्युबल सोडियम एल्यूमिनेट। ये क्या करता है, ये बेसिक होते हुए ये बेस से रिएक्ट करता है और क्या फॉर्म करता है, सोडियम एल्यूमिनेट। द आयरन ऑक्साइड इन द गिंग डज नॉट डिजॉल्व इन द एक्वस सोडियम हाइड्रोक्साइड। और जो इसके अंदर जो इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है, इम्प्योरिटीज, वो इम्प्योरिटीज सोडियम हाइड्रोक्साइड के अंदर डिजॉल्व हो जाती है। और कौन सी वो क्या है, ये उसके अंदर डिजॉल्व होती है आयरन ऑक्साइड। हाउएवर सिलिका इन द गैंग डिजॉल्व इन द एक्वस सॉल्यूशन टू फॉर्म द वाटर सोल्युबल सोडियम सिलिकेट। जो आयरन ऑक्साइड है वो उसके अंदर डिजॉल्व नहीं होता है, बट जो सिलिका है वो सिलिका भी उस सोडियम हाइड्रोक्साइड या कॉस्टिक सोडे में डिजॉल्व हो जाता है। इट इज़ देन सेपरेटेड बाई फिल्ट्रेशन। अब अगर हम उसको फिल्टर करते जो इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ है आयरन ऑक्साइड, वो क्या होती है, उससे सेपरेट हो जाती है और फिल्ट्रेट में एल्यूमिनियम और सिलिका दोनों चले जाते हैं। हाउएवर सिलिका इज अगेन डिजॉल्व इन द एक्वस सोडियम हाइड्रोक्साइड टू फॉर्म द वाटर सोल्युबल सोडियम सिलिकेट। अब देखो ध्यान से, इसमें क्या होता है, जो सिलिका है वो भी फिल्ट्रेट के साथ चले जाता है, तो वो सिलिका को भी हमको क्या करना पड़ता है, सेपरेट। एक्वस सोडियम एल्यूमिनेट इज डाइल्यूटेड बाय पुटिंग इट वाटर एंड कूल टू द 50 डिग्री सेल्सियस। दिस रिजल्ट इन द प्रिसिपिटेशन ऑफ द एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। जो एक्वस सोडियम एल्यूमिनेट है उसको वाटर के अंदर डाल के उसको कूल करते 50 डिग्री सेल्सियस तक, तो इसकी वजह से जो सॉलिड फॉर्म होता है जिसका नाम एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है। बट जो सिलिका होती है वो लिक्विड में एज इट इज़ रहती है और क्या, सिर्फ एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन होता है, वो सॉलिड फॉर्म में होता ना, इट इज़ अगेन, इसके बाद ही इसको वापस से क्या करते, फिल्टर करते। तो जो एल्यूमिना होता है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड AlOH थ्राइज, ये जो होता है वो फिल्टर पेपर पे रह जाता है बिकॉज इट इज़ सॉलिड इन नेचर। बट सिलिका गोज अलॉन्ग विद द फिल्ट्रेट, और सिलिका जो होती है वो फिल्ट्रेट के साथ में चले जाती है, जो कि एक इम्प्योरिटीज होती है। तो दिस इज अबाउट द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बॉक्साइड ओर बाय द बेयर प्रोसेस। ये बेयर प्रोसेस के थ्रू ये होता है। नेक्स्ट इन हल्स में प्रोसेस, इन द हल्स प्रोसेस द ओर इज पाउडर एंड देन लीच बाय द लीचिंग विद द एक्वस सोडियम कार्बोनेट इन द डाइजेस्टर टू फॉर्म द वाटर सोल्युबल सोडियम एल्यूमिनेट। अब हल्स के प्रोसेस में इसके कॉन्सेंट्रेशन के लिए इसको सोडियम कार्बोनेट, मतलब जो है वॉशिंग सोडे के अंदर इसको लीच करते हैं। देन इनसोल्यूबल इम्प्योरिटीज आर फिल्टर, उसके बाद में इनसोल्यूबल इम्प्योरिटीज जो होती है उसको फिल्टर करते हैं। फिल्टरेट इज वॉन्ड एंड न्यूट्रलाइज बाई पासिंग कार्बन डाइऑक्साइड गैस थ्रू हीट। और जो फिल्टरेट होता है
उसको वार्म करते, गर्म करते और उसके बाद में उसको न्यूट्रलाइज करते कार्बन डाइऑक्साइड गैस को उसके अंदर पास करके। दिस रिजल्ट इन द प्रीपिसिटेशन ऑफ द एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, और इसकी वजह से एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड का प्रिसिपिटेट फॉर्म होता है। तो ये दोनों कॉन्सेंट्रेशन के प्रोसेस में क्या डिफरेंसेस है। इन द बेयर प्रोसेस द सोडियम हाइड्रोक्साइड कॉस्टिक सोडा इज यूज, बट इन द हल्स मेथड द सोडियम कार्बोनेट इज यूज एंड द प्रोडक्ट फॉर्म इन दीज टू आर द सेम। इन द फर्स्ट वन देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ द सोडियम एल्युमिनेट, इन द सेकेंड वन देर इज ऑल्सो फॉर्मेशन ऑफ द सोडियम एल्युमिनेट। नाउ यस इन दैट अगेन ऑन कूलिंग टू 50 डिग्री सेल्सियस द एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म्स विच इज सॉलिड इन स्टेट एंड दैट गेट सेपरेटेड बाय फिल्ट्रेशन एंड इन फिल्ट्रेट देर इज द सिलिका। नाउ इन द हल्स मेथड, इन हल्स मेथड द सोडियम एल्युमिनेट फॉर्म ओके एंड इट इज इन लिक्विड स्टेट, ये किस में होता है लिक्विड स्टेट, देन इट इज फिल्टर, देन द इम्प्यूरिटीज गेट सेपरेटेड एंड देन फिल्ट्रेट इज वार्म्ड। अब उसके बाद फिल्ट्रेट को क्या करते हैं, वार्म करते हैं एंड इट इज न्यूट्रलाइज। उसके बाद उसको क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज करते हैं, बिकॉज पहले जो था वो उसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सोडियम कार्बोनेट वॉशिंग सोडा एंड इट्स नेचर इज बेसिक। वो सोडियम कार्बोनेट का नेचर कैसा है, बेसिक है, तो उसको क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को डाल के, बिकॉज कार्बन डाइऑक्साइड इज द नॉन मेटल ऑक्साइड, इट इज एसिडिक इन नेचर, उसका नेचर कैसा होता है, एसिडिक। तो क्या करते हैं, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस उसके अंदर पास करते हैं एंड बिकॉज ऑफ दैट देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ द एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड। उसकी वजह से वहाँ पे क्या फॉर्म होता है, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म होता है। सी द रिएक्शन, अब यहाँ पे रिएक्शन देखो क्या क्या रिएक्शंस होते हैं। Al2O3 dot to water molecules react with the sodium carbonate form the sodium aluminate NaAlO2 plus release of the carbon dioxide and formation of the water molecule. Again the sodium aluminate, okay, when the carbon dioxide is passing it, when carbon dioxide is passing it, there is a formation of the aluminium hydroxide and there is a formation of the sodium carbonate again. The precipitate of the aluminium hydroxide obtained in the both Baer's and Hull process is filtered. अब दोनों process में, Baer process as well as in the Hull process, दोनों में aluminium hydroxide form होता है जिसको हम क्या करते हैं, filter करते हैं और then it is washed, dried and then calcinated by heating at the 1000 degree Celsius to obtain the alumina. इसके बाद aluminium hydroxide को 1000 degree Celsius तक उसको heat करते हैं and because of that there is a formation of alumina. Alumina is Al2O3. Okay, student, now yes, unmute yourself and if you have any doubt, ask to me. Okay, no one having any doubts. Now I am ending the meeting.